एक बिल्ली है जिसके नाम पे गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड है, उसका नाम है नाला। हमारे देश में तो अजीब ही साउंड करेगा बट नाला है। उसकी वैल्यूएशन 8,000 करोड़ है। कैसे? इंस्टा पेज है, आप जाके देखिए, वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया भाई। उनके ओनर ने, देखिए आप सबको पता है इंस्टाग्राम पे लोगों को बड़ा शौक है ये कैट्स डॉग्स ये देखने का, और दो आप कुत्ते बिल्ली देख लो फिर तो आपके पूरी फीड उसी से भर जी बिल्कुल। तो उन्होंने उसके अगेंस्ट इतने सारे प्रोडक्ट लाइन बनाए कि वो इतनी ज़्यादा पॉपुलर है विदेश में, उनका पेट उनके लिए इतना बड़ा वैल्यूएशन खड़ा कर चुका है। उन्होंने सोचा भी नहीं होगा एक आम इंसान ने बिल्कुल कि भाई साहब 8,000 करोड़ की बिल्ली, वो बिल्ली की क्या वैल्यू है। मतलब जो लोग ये वीडियो देख रहे हैं उससे ज़्यादा वैल्यू